الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل عليه ما لم ينزل به سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. محترم حاضرین, ہمارے تہوار کا موقع جاری ہے, عید الاضحیٰ اور اس کے بعد ایام تشریق. یہ وہ ایام ہیں جس کو جناب محمد رسول اللہ, جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانے پینے کے دن قرار دیا. ان دنوں میں حجاج کرام مینا میں قیام کرتے ہیں, ہر روز جمرات پر کنکریاں مارتے ہیں, اور اس پورے دنوں میں, ان تمام ایام میں, مختلف اوقات میں مسلمانوں کو, وہ حجاج ہوں یا غیر حجاج, حکم ہے کہ اللہ رب العالمین کا خوب ذکر کریں, اس کی بڑائیاں بیان کریں, کبریائی بیان کریں, اس کی توحید کے نعرے بلند کریں. ہمیں اس پر عمل کرنا چاہیے. ایسا محسوس ہوتا ہے کہ عید کے مخصوص موقع پر دوگانہ کی ادائیگی کے حد تک ہمارے یہاں تکبیرات کا اہتمام ہوتا ہے, زیادہ سے زیادہ فرض نمازوں کے بعد. اس کے بعد ہم یہ عمل تقریباً مفقود پاتے ہیں, جبکہ سلف کے یہاں صحابہ تابعین کے ماحول کے کا آپ مطالعہ کریں تو پتہ چلے گا کہ چلتے پھرتے ہر وقت وہ تکبیرات بلند کرتے تھے. یہ ان ایام سے متعلق تھوڑا سا تذکرہ کر کے میں یہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ ان دنوں کے حوالے سے سیدنا ابراہیم اور آل ابراہیم علیہ السلام کا ذکر چھڑتا ہے, اور ہم یہ بات جان چکے, بار بار دہرا چکے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے جب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے آل نے سب کچھ قربان کرنے کا توحیدی عمل اور جذبہ دکھایا, تو نتیجے میں ہر طرف سے اللہ رب العالمین نے ان پر اپنی نصرت اور عبادت کے پردے ڈال دیے. پوری حیات ابراہیم ہم پڑھتے ہیں, قدم قدم پر ہمیں یہ دکھائی دیتا ہے کہ مخالفت کے بڑے بڑے عناصر سامنے آئے, اپنے باپ قوم نمرود اور ظالم و جابر بادشاہ, لیکن کسی بھی مقام پر ہم یہ پاتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ظاہری طور پر بے یار و مددگار نظر آنے کے باوجود کہ کوئی اسباب نہیں ہیں, طاقت و قوت نہیں ہے, فوج اور حکومت نہیں ہے, پھر بھی وقت کا بادشاہ, وقت کی طاقتیں ان کا کچھ بگاڑ نہیں سکی, آگ انہیں جلا نہیں سکی, ان کی عزت پر ظالم بادشاہ ہاتھ نہیں ڈال سکا. کیسے؟ اللہ رب العالمین نے حفاظت فرمائی. ہمیں سورۃ الانعام میں میں نے جو آخر آخر کی آیتیں پڑھی, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ حضرت ابراہیم ہی کے جملے ہیں, کچھ کہتے ہیں اللہ رب العالمین کا تبصرہ ہے. پورا مناظرہ جو سیدنا ابراہیم نے بیان کیا, ذکر کیا کہ یہ ستارہ میرا رب ہے, فلما جن علیہ اللیل رأى کوکبا قال ھذا ربی, یہ پورا واقعہ آپ پڑھ چکے ہیں, سن چکے ہیں. ستارے کو کہا ڈوب گیا تو کہا میں ڈوبنے والوں کو پسند نہیں کرتا, چاند نکلا کہا یہ اس سے بڑا ہے میں اس کو مان لیتا ہوں, پھر اس کے بعد کہا جب وہ ڈوب گیا تو کہا کہ اگر اللہ نے مجھے راستہ نہیں بتایا تو میں گمگشتہ راہ اور بھٹکا ہوا بن جاؤں گا. حضرت ابراہیم نے یہ غور و فکر کے لیے نہیں, مناظرے اور اپنے مخالفین کے رد کے لیے کہا تھا. پھر اس کے بعد سورج نکلا تو کہا ھذا ربی ھذا اکبر, یہ میرا رب ہے سب سے بڑا ہے. جب یہ بھی ڈوب گیا تو اعلان کیا جو اصل مقصود تھا. سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا انی وجہت وجہ للذی فطر السماوات والارض, میں اس ذات کی طرف رخ کرتا ہوں جس نے آسمان و زمین کو, آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا, اس کا کوئی شریک نہیں, اور تم جس کی عبادت کرتے ہو نا میں اس کا انکار کرتا ہوں. تم یہ چاہتے ہو کہ میں ان سے ڈروں جن کو تم نے
शरीक ठहरा रखा है। इसी सिलसिले कलाम में उनसे बेजारी का जिक्र किया और अल्लाह ने आगे कहा कि वहाद जहु कौम, उनकी कौम ने उनसे मुनाजरा किया, उनसे जिदाल और जंग लड़ाई की, लेकिन हज़रत इब्राहिम ने कहा अतहाद जूनी फिल्ला, हाँ क्या तुम अल्लाह के बारे में मुझसे जो है झगड़ा कर रहे हो, हाँ वो परवरदिगार जिसने ये सब कुछ पैदा किया, ये सूरज चांद सितारे निकल कर डूब रहे हैं, इनको उसने बनाया, तुम इनको पूज रहे हो और मैं उस अल्लाह को पूज रहा हूँ, उसके बारे में मुझसे झगड़ रहे हो। फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन, अल्लाह हज़रत इब्राहिम ने, अल्लाह ने आगे तबसरा किया फ़ाइयुल फरीक़ैन अहक़ बिल अमन, कि दोनों ग्रोह में तुम और मुझ में कौन शख्स है जो अमन का ज़्यादा हकदार है, सलामती किसके हिस्से में आनी चाहिए, अय्युल फरीक़ैन अहक़ बिल अमन इन कुंतुम तअलमून, अगर इल्म है सूझबूझ है तो गौर से देखो कि दोनों में बचने के लायक कौन है। हज़रत इब्राहिम ने कहा वकैफ अखाफ मा अशरक तुम, उससे पहले कहा कि मैं कैसे उस उन लोगों से डरूं, उन चीज़ों से डरूं जिसको तुमने अल्लाह का शरीक ठहरा रखा है, माना मालम यूनजिल बही सुल्ताना, जिस पर अल्लाह ने कोई सुल्तान कोई दलील नहीं उतारे, वला तखाफूना, हाँ वला तखाफूना अन्नकुम अशरकतुम बिल्लाह मालम यूनजिल बही सुल्ताना, और तुम इस बात से डरते नहीं कि अल्लाह के साथ तुम ऐसे लोगों को शरीक कर रहे हो, उन चीज़ों को शरीक कर रहे हो जिस पर अल्लाह ने कोई दलील उतारी ही नहीं। ये गौर से आखिरी जुमला पढ़िए, दुनिया में अल्लाह के सिवा जिन जिन लोगों की इबादत और पूजा होती है ना, उस पर कोई दलील नहीं है। शिर्क के बातिल होने की एक दलील, बहुत बड़ी दलील यह है कि उसके सही होने की कोई दलील नहीं है, और तौहीद की बेशुमार दलीलें हैं। चुनांचे हज़रत इब्राहिम ने कहा कि जिस पर अल्लाह ने कोई दलील नहीं उतारी, बगैर दलील के तुम अल्लाह का शरीक ठहरा रहे हो लोगों को, उनसे मैं डरूं और तुम अल्लाह से नहीं डरते, ये जुमला याद रखिए। मैं इस तनाजुर में ये वाक़या दोहरा रहा हूँ कि आज मुसलमानों के हालात हमें नज़र आ रहे हैं कि आज सब तरफ मुसलमान सहमे और डरे नज़र आते हैं, वे कितना भी अपने आप को बेबाक बताए अपने लोगों के दरमियान, रास्ता चलते हुए, ऑफिसों में, सफ़र में, हाँ और मुख्तलिफ ख़ास मौक़ों पर मुसलमान खौफ और दहशत का शिकार है। आम मुसलमानों की बात तो छोड़िए, वो लोग सवालिया निशान के साथ जो कायदीन मिल्लत कहलाते हैं, वो आज इस कदर डरे और सहमे हैं कि मुसलमानों के हुकूक के सिलसिले में गैरों से समझौते और सौदेबाजियां कर रहे हैं। बाबरी मस्जिद का कज़िया हमने देखा, ज्ञानवापी वाला ड्रामा जारी है, और अभी यकसा सिविल कोर्ट की तलवार बिल्कुल पूरी तरीके से लटक चुकी है। हमारे वज़ीर आज़म साहब के अभी ताज़ा करीब करीब के बयान को सामने रखें तो इशारे नज़र आते हैं, और उसके रद्द अमल में मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की फौरी और हंगामी मीटिंग भी मुनक़िद की गई। लेकिन ऐसे में अवाम तो अवाम, खवास ऐसा महसूस होता है कि अपने आप को बेबस महसूस करते हैं और खौफ का शिकार है। यहाँ तक बयान आया एक कायद कहलाने वाली शख्सियत जिनके पीछे एक उम्मत है, हाँ मैंने देखा तो हैरान रह गया, हैरत ज़दा कि लोग कैसे ऐसे लोगों को कायद बनाते हैं, मानते हैं, उनके पीछे चलते हैं। कायद खौफ दूर करता है, मसाइल हल करता है, लोगों को हौसला और हिम्मत देता है, ये तो खुद सौदेबाजी की तरफ जा रहे हैं। मैंने एक देखा मदनी साहब की एक कैसेट में, आप लोगों ने भी देखा होगा कि वो ये कह रहे हैं कि मुसलमान यकसा सिविल कोड के मातहत ज़्यादा महफूज और पुरअमन रहेंगे। सुना आपने, ये मेरे अल्फाज हैं, तकरीबन यही बात है, लफ्ज़ बलफ्ज़ नहीं याद है, ज़्यादा पुर। आखिर में उन्होंने यहाँ तक कहा कि किसी इस्लामी रियासत में मुसलमान उतना महफूज पुरअमन नहीं रह सकता, इस तरह के अल्फाज कहे, जितना यकसा सिविल कोड के मातहत रहेगा। हमारे यहाँ लोग जो बैठे हुए हैं इसको समझ रहे हैं ना, इसकी शरई संगीनी को समझ रहे हैं ना, इसके पीछे छुपे हुए हमारी तरफ आने वाली मुसीबत को समझ रहे हैं कि ये कायद साहब क्या कह रहे हैं और कौन कह रहा है इनके पीछे से, क्यों कह रहे हैं। और आपको मैं ये बहुत वाज़े इस मिंबर रसूल से कहना चाहता हूँ कि ये जो जुमला है ना कि किसी इस्लामी रियासत में ऐसा अमन चैन सहन सुकून हुकूक नहीं मिल सकते जैसे यकसा सिविल कोड में, ये जुमला कुफ्रिया जुमला है। कुफ्रिया, कुफ्र वाला, इस्लाम से खारिज कर देने वाला। आप नवाकिज़ ईमान और नवाकिज़ इस्लाम, हमारे यहाँ बहुत कम रिवाज है तालीम हासिल करने का अकीदे की इन बातों को। अरबों में आप ये जो मैंने जुमला कहा ना नवाकिज़ ईमान, छोटे बच्चों से पूछिए,
नवाकिज़ ईमान क्या क्या हैं। मोहम्मद बिन अब्दुल्वहाब वाली बात आपको सऊदी अरब में बच्चे बच्चे को याद नजर आएगी, हमारे यहाँ बड़े भी जानते नहीं हैं, याद होना दूर की बात है, मेहनत नहीं है और बड़े समझते हैं ज़रूरत भी नहीं है, ज़रूरत जबकि इसकी ज़रूरत है। इससे जहालत चलेगी नहीं अल्लाह के यहाँ। मैं किसी पर तंज़ तारीज़ नहीं कर रहा हूँ, ये हकीकतें वाकया बयान कर रहा हूँ कि अकायद के ये बुनियादी मसाइल, ला इलाहा इल्लल्लाह के शराइत तकाजे, उसको तोड़ देने वाली चीज़ें हमारे बच्चे बच्चे को याद होना चाहिए। ये हम कहते हैं सुन के गुजार देते हैं, सीरियस कोई लेता ही नहीं है, नतीजा हम भुगत रहे हैं। अवाम तो अवाम कवायद का कायदीन का ये हाल है, सौदेबाजियाँ कर रहे हैं। अब अगर हमारी लड़कियाँ मुर्तद हो रही हैं तो कोई बड़ी बात नहीं है, वो खुल के मुर्तद हो रही हैं, ये छुपे लफ्ज़ों में इशारे किनारों में इर्तेदाद का इजहार कर रहे हैं, इर्तेदाद वाली बात तो कह रही है, कह रहे हैं, और कायद के कायद है, लोग उनको बड़ा मानेंगे, उनका दिफा करेंगे, कितनी हैरत की बात है। मैंने ईद के खुतबे में ये बात कही थी कि कुछ लोग समझते हैं हज़रत इब्राहिम के वाक़यात हम जानते हैं, क्या हज़रत इब्राहिम का वाक़या ये कायदीन जान रहे हैं? अवाम की बात छोड़िए, हाँ बड़े बड़े लोग ये हज़रत इब्राहिम कह रहे हैं, कौम से अकेले अकेले खड़े हैं सामने, हाँ वक्त का नमरूद सामने, उससे मुनाजरा किया, कौम से बाप से जो झगड़ा किया और उनको तौहीद की दलील पेश की, तुम्हारा कानून नहीं चलेगा, यकसा सिविल कोड या कोई भी नाम उस ज़माने में जो भी कहा जाए, मैं कैसे डरूं उन लोगों से जिनको तुमने अल्लाह का शरीक ठहराया जबकि उस पर कोई दलील भी नहीं है, और तुम उस अल्लाह से नहीं डरते जिनका तुम शरीक ठहरा रहे हो बगैर दलील के? ये बोलने की ताकत कुवत कायदीन में अगर नहीं है तो वो कायद किस काम के? हज़रत इब्राहिम की जिंदगी में आम इंसानों के लिए भी सबक है, कायदीन के लिए भी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको उन लोगों का इमाम बनाया था, तो उन्होंने सवाल किया आगे, फ़ाइयुल फरीकैन अहक्कु बिल अमन, अमन का हकदार कौन सा फरीक है, कौन सा जमा, कौन सी जमात दोनों में, तुम में और हम में कौन है जो अमन के, बचने के और सलामती के लायक है? इनकुन तुम तालमून, अगर इल्म वाले हो तो बताओ। इल्म हो लेकिन हमारे पास इल्म नहीं है और हम खुश हैं कि इल्म नहीं है। हमारे यहाँ लोग जहालत पे फख्र करते हैं और इस गलत फहमी के शिकार है कि हमको बहुत मालूमात है। ये बुनियादी बात मैंने जो बात कही, अभी लोग बयान करेंगे तो उसको भी लोग सरसरी लेंगे, छोटी बात है ये कि कुफरिया बात मैंने कहा कि एक कायद बयान कर रहा है अवाम में। अब लोगों को क्या मैसेज जाएगा, थोड़ी देर के लिए उस पर गौर कीजिए रुक कर, कि एक लड़की ये सोचती, उसको ये केस क्लिप मिले, कहा मैंने अगर गैर मुस्लिम से शादी कर ली तो कौन सा गुनाह किया? हाँ हमारे कायद कह रहे हैं कि मुसलमानों से ज़्यादा गैर मुस्लिमों में आप महफूज रहेंगे, गैर इस्लामी कानून के तहत महफूज रहेंगे, ये वो कह रहे हैं, तो मैंने तो अमल कर लिया, तो आप इनको मुर्तद कह रहे हो और उनको कायद बना रहे हो, ये निफाक नहीं तो और क्या है? मैं किसी को वाकई शख्सी तौर पर वो नहीं कर रहा हूँ, मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि ये खौफ और दहशत की अलामत है, हर तरफ डर है, खौफ है। हालांकि मुसलमानों को डरने की ज़रूरत नहीं है, डरना है तो अक्सर कुरान और हदीस के ये नसूस आपके सामने आते हैं कि अपने गुनाह से डरना चाहिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाराज़गी से डरना चाहिए कि हम गुनाह करेंगे, अल्लाह से बेजारी और दूरी अख्तियार कर लेंगे, दीन से बेजारी अख्तियार कर लेंगे, अल्लाह से दूरी अख्तियार कर लेंगे, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फिर का अब के लश्कर में से कोई छोटे से छोटी चीज़ भी हमारे लिए तबाही का ऐलान हो सकती है, सबब हो सकती है। हज़रत इब्राहिम का यह सबक पढ़िए, कह रहे हैं अय्युल फरीकैन अहक्कु बिल अमन इन कुंतुम तालमून, आगे कहा अमन किसके लिए है, सलामती किसके लिए है? आप बार बार ये आयत सुनते हैं तौहीद के फवायद में, फजाइल में, अल्लज़ीन आमनू वलम यलबिसू ईमानहुम बिज़ुल्म, वो लोग जो ईमान लाए, ईमान लाए और अपने ईमान के साथ जुल्म की आमेजिश नहीं की, जुल्म की मिलावट नहीं की, हाँ उलाई का लहुमुल अमन, इन्हीं के लिए अमन है, वह मुहतदून और ये हिदायत वाले हैं। ईमान और ईमान के साथ जुल्म का ना होना, जुल्म की तशरीह शिर्क से की गई और गुनाहों से भी की गई, दोनों सही है। जो जितना ज़्यादा अपने ईमान को उसकी ज़िद से, बड़ी ज़िद जो है शिर्क है, कुफ्र है, अगर शिर्क और कुफ्र आ गया तो ईमान टूट फूट गया, बचा ही नहीं, गुनाह आया तो ईमान में कमी होगी, तो जिस कदर जिसका ईमान मजबूत होगा उस कदर उसके लिए अमन और सलामती है, और जैसे जैसे ईमान में कमी होगी उसी कदर वो अमन और सलामती से दूर जाएगा। ये कुरान की आयत का मफहूम बयान कर रहा हूँ, हैरी गैरी तो अपने ज़ाती ख्याली और फलसफे वाली बात नहीं है, अल्लाह के इरशाद की रोशनी में
कि जो लोग ईमान लाए, ईमान के साथ जुल्म, गुनाह और शिर्क नहीं मिलाया, उनके लिए सलामती है, दुनिया की कोई ताकत उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। सैयदना इब्राहिम को सब मिल के भी आग में नहीं डाल सके, रुसवा नहीं कर सके। परेशानियां आती है, नशेब फराज आते हैं, एक मोमिन बंदे के लिए इम्तिहान आता है, रुसवाइयां नहीं आती। हमें रुसवाइयां आ रही हैं हिस्से में, परेशानियों के साथ साथ। हाँ, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जो ईमान के साथ जुल्म की मिलावट ना करे उनके लिए अमन है। इस तनाजुर में एक बात मेरे सामने, मेरे हाथ में शेख अब्दुल रज़ाक का एक खुतबा है, इसका उन्वान उन्होंने लगाया अल इस्तिंसार बिद्दुआ, दुआ के जरिए से मदद तलब करना। और बड़ा प्यारा टॉपिक है और बहुत कम वक्त बचा है। कि आदमी के हाथ में, मुसलमानों के हाथ में, आखिर में खुतबा सानिया में अल्लामा इब्ने तैमिया का बड़ा प्यारा कौल नकल किया उन्होंने। उन्होंने कहा कि मुसलमानों के हक में कहा कि कुलूबहुमुस सादिका व अदईयतुहुमुस सालिहा, के मुसलमानों के सच्चे दिल और अदईयतुहुमुस सालिहा हियल अस्करुल लजी ला युगलब वल वलजुंदुल्लती, कि मुसलमानों के सच्चे दिल, कुलूबे सादिका और सालेह नियतें, सालेह दुआएं, ये ऐसा लश्कर है जिसको शिकस्त नहीं दी जा सकती और जो बेसहारा नहीं हो सकते। सबसे बड़ा हथियार मुसलमान के पास दुआ है। ये मैं इस तनाजुर में बता रहा हूँ, आज मुसलमानों में जो खौफ है और ऐसे मराहिल आते हैं कि इज्तिमाई कुव्वत नहीं है, हम और आप अपने आप को महसूस करते हैं बेबस हैं। और अखबारात पढ़िए, मुसलमानों के मुरासले, बयानात, मजामीन, तो ख़ुद भी डरे सहमे नज़र आते हैं, असहाबे कलम और लोगों को भी डराते हैं कि हमारे ख़िलाफ़ ऐसा हो रहा है, ये मंसूबा बन गया, ये साजिश हो रही है। और एक नया बयान, नया मसला कोई छेड़ता है, हम उसका दिफा करने में लग जाते हैं। एक फिल्म बनाई जाती है, अभी कह रहे हैं कि नई कोई फिल्म आ रही है, हूरों पर आ रही है, हाँ, और कुछ और मौजूदात पर आ रही है, कुछ आ चुकी हैं दहशतगर्दी से मुतालिक, इस्लाम और मुसलमानों और ये झूठा लव जिहाद पर, ये चीज़ें जेर बहस हैं। हम हर बात नया मौजू छेड़ते हैं उनके तैयार शुदा प्रोग्राम के मुताबिक वो लोग, और हम उसका दिफा करते हैं, थोड़ा मोड़ा दिफा करते हैं, मीडिया में वो चीज़ आती ही नहीं है। और मुसलमान समझता है हम बेबस हैं, आप और हम बेबस नहीं हैं, अगर कोई ताकत भी नहीं है, इज्तिमाई कुव्वत भी नहीं। हाँ, ये बात है कि मुसलमान गाफिल हैं। हाँ, अल्लामा इकबाल ने तस्वीर दर्द के नाम से एक नज़्म लिखी थी, लंबी चौड़ी, उसके जो अशार हैं ऐसा लगता है उस ज़माने में भी यही हालात थे। हाँ, क्या छुपा कर आस्ती में बिजलियाँ रखी हैं गर्दू ने, हाँ, अनादिल बाग के गाफिल न बैठे आशियानों में, हाँ, छुपा कर आस्ती में बिजलियाँ रखी हैं आसमान में, लोगों ने, बड़े बड़े लोगों ने बिजलियाँ हमारे आशियानों पर, हमारे घरों को तबाह करने के लिए मंसूबा बना रखा है। अनादिल से मुराद यहाँ मुसलमान है। हाँ, अनादिल बाग के समाज और माशरे के मुसलमान जो है गाफिल ना बैठे आशियानों में। क्या है कि अल्लामा इकबाल का था, वतन की फिक्र करना था, मुसीबत आने वाली है। हाँ, वतन की बजाय मुल्क के साथ साथ दीन भी, ये दीन की फिक्र करना था, मुसीबत आने वाली है, तेरी बर्बादियों के मशवरे हैं आसमानों में, ना समझोगे तो मिट जाओगे ऐ हिंदुस्तान, ऐ हिंदुस्तान वालों, लोगों ने बदल दिया ऐ हिंदी मुसलमानों, और ये ज़्यादा बेहतर है, ना समझोगे तो मिट जाओगे ऐ हिंदी मुसलमानों, तुम्हारी दास्तां तक भी ना होगी दास्तानों में। उसके बाद जो बात कही वही आज का हमारा टॉपिक है कि ये खामोशी कहाँ तक, लज्जत फरियाद पैदा कर, ज़मीं पर तू हो और तेरी सदा हो आसमानों में। ये मुसलमान का कैसा ज़बरदस्त हथियार है, कितना भी बंदी बना लिया जाए, कितना भी रोक टोक कर इसको घेर दिया जाए, मुसलमान से ये हथियार नहीं छीना जा सकता। मैंने इससे पहले शायद बयान किया था, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का वाक़या हम पढ़ते हैं, मछली के पेट में गए, फनादा फिस ज़ुलुमात, कुरान ने कहा कि तारीकियों में उन्होंने पुकारा, मछली के पेट का अंधेरा, तारीकी, समंदर का अंधेरा, फिर उसके बाद रात का और सब क्या बदलियों का अंधेरा। इन तारीकियों में आप सोचिए कि कोई नेटवर्क वहाँ हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के पास था, दुनिया के लोगों से कोई कनेक्शन, कोई मदद मांग सकते थे? वहाँ उस मछली के पेट में पुकारे, कहा ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन। नबी करीम सल्लम की सही हदीस है कि ये ज़ावत जिन्नून, जिन्नून हज़रत यूनुस को कहा गया, मछली वाले, इनकी दुआ ऐसी है कि इससे दुआ मांगी जाए तो अल्लाह कबूल करता है।
उस वक्त हजरत यूनुस तने तनहा, कोई जरिया कोई वसीला नहीं है। हम इतने बेबस हैं क्या? हाँ, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वहाँ बचाया या नहीं बचाया? हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम इतनी बीमारी के परेशानी के शिकार हुए, इंतहाई मालदार, इंतहाई। उनकी तफसीलात जो तौरात इंजील के हवाले से नकल की कि कितने जानवर, कितने बैल, कितने ऊँट, कितने गधे, कितने बारबरदारी के जानवर, खेतियाँ और क्या क्या मवेशी थे। हाँ, बड़ा ख़ानदान, सब ख़ानदान के लोग जुदा हो गए, सारा माल तबाह हो गया, तने तनहा बीमारी में अकेले हैं। कुरान ने कहा क्या दुआ की, रब्बी अन्नी इन्नी मसनी अज़ुर्रु व अंत अरहमुर राहिमीन। अल्लाह ने शिफा दी, बदल दिया, एक बीवी के बाद और भी अहलो अयाल, पहले से ज़्यादा जमघटा बढ़ गया ख़ानदान का, और पहले से ज़्यादा माल अता कर दिया। क्या असबाब थे और कौन सी सियासी ताकत बनाई, कौन सा गैरों से जो है समझौता किया, शिर्क को कबूल किया, इर्तिदाद इख्तियार किया? नहीं, अल्लाह का शुक्र अदा किया, अल्लाह से लौ लगाई। अब ये तो एक आम और इनफरादी मामला है, दुश्मनों और ख़तरात की जो बात है, हमारे खिलाफ़ मुनज़्ज़म साजिश हो रही है। हाँ, पूरे हिंदुस्तान बल्कि आलम इस्लाम में हम देख रहे हैं कि मुसलमान जगह जगह मारे, काटे, पीटे जा रहे हैं, इज़्ज़त नफ्स पर हमले हो रहे हैं, इर्तिदाद का शिकार बनाया जा रहा है। कहीं जिस्मानी और माली तौर से बराह रास्त हमले हैं, तो कहीं हमारे अकीदे और हमारे अफकार और मनाहिज को निशाना बनाया जा रहा है। आप क्या समझते हैं, हमारे यहाँ ये जो उछल कूद मचाते हैं कुछ नौजवान, हदीसों का इनकार करते हैं, हाँ कादियानियत के एतराज़ात को हमारे दरमियान फैलाते हैं, अभी मुहर्रमुल हराम आ रहा है, ईद उल अज़हा गया नहीं, हाँ तो ना मातम और नौहा शुरू होगा, इस्लाम के खिलाफ साजिश का नतीजा, राफजियत के रंग में इस्लाम के खिलाफ साजिश जो है हमारे घरों में बोलेगी। हाँ, हुब्बे आले बैत के नाम पर सहाबा कराम की बेइज्जतियाँ की जाएगी, और कुछ लोग हमारे दरमियान से सुन्नी के नाम पर, अहले सुन्नत जो शिया नहीं है बज़ाहिर, शिया और यहूदियों के एजेंट जो है बोलेंगे हमारा नौजवान उनके इतराज़ात को फॉरवर्ड करेगा, फैलाएगा, बहस करेगा, जिससे कोई लेना देना नहीं। जिन अहकाम को बयान किया गया वो कभी अमल नहीं करते, जिनसे लेना देना नहीं है उस पर बहस करना, काबिलियत का मुजाहरा करना, ये हमारे यहाँ कॉमन है। ये कौम की पस्ती, इन्हितात और तनज़ुली की बहुत बड़ी अलामत है कि मुफीद कामों को छोड़ के गैर मुफीद में, जिन कामों से हमारा वास्ता नहीं, जो हमारा दायरा है अमल नहीं, उसमें लग जाना। हुकूमत की बातें हमारा चलता फिरता आदमी करेगा जो अपने घर को नहीं संभाल सकता, वो सऊदी अरब और फला हुकूमत को मशवरे देगा कि उन्हें ऐसे करना चाहिए, वहाँ क्या हालात है हमें खबर ही नहीं है। ये कितनी पस्ती, बेवकूफ़ी और जहालत और हिमाकत की बात है। हाँ, मैं अर्ज़ कर रहा था कि हमारे लिए जो दायरा कार है उसमें रहकर अल्लाह रब्बुल आलमीन के दीन में भरपूर रहनुमाई मौजूद है। हम अगर अपने आप को किसी भी हालत में बेबस महसूस करते हैं तो हमारे पास ये सबसे बड़ा सलाह और हथियार दुआ है। ऐसी दुआ जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन से जज्बे सादिक और सच्चे दिल से जो है लौ लगाई जाए, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाया जाए। हम सूरह फातिहा में पढ़ते हैं या का नाबुदु व या का नस्ताईन, लेकिन रोज झूठ बोल रहे हैं हर रकत में कि तेरी ही इबादत करते हैं, तुझसे ही मदद मांगते हैं, कोई किसी और की भी इबादत कर रहा है? नफ्स की इबादत, पीरों की इबादत, शख्सियात की इबादत, इमामों की इबादत, और कहीं तो मुशरिकीन की तरह जो है कब्रों पे और मजारात और मशाहिद पे जाके सजदे नज़रो नियाज़ और क्या क्या कर रहे हैं। यहाँ कोई किसी के पेशानी पे बल नहीं आता, हमारे यहाँ लोग व्हाट्सअप पे हाँ उलमा की इस्लाह कर रहे हैं। अभी किसी से मैंने मजाक में कहा था कि अहले हदीस उलमा की रहनुमाई करने वाले बहुत लोग हैं, कुछ लोग हंसे, कुछ लोगों को समझा ही नहीं शायद। हाँ, हमारे यहाँ उलमा की रहनुमाई करने वाले, उलमा से अगर कोई थोड़ा मोड़ा मामला आगे पीछे हो गया तो ऐसा लगता है कि इस्लाम खतरे में है, उनकी आंखों के सामने शिर्क हो रहा है, बिदअत और खुराफात हो रहे हैं, समझते हैं कि हमसे इससे ताल्लुक ही नहीं है। आपसे पूछा जाएगा, जो पूछा जाएगा उसकी फिक्र नहीं है आपको, और थोड़ा मोड़ा अगर कहीं कोई मामला होता है तो आप उसको इस्लाम और गैर इस्लामी मसला और दीन की इशात का जरिया समझते हैं। बात फैलती है। फिर वापस आता हूँ कि हमारे सामने हमारे लिए सबसे बड़ा हथियार दुआ है, और ऐसी दुआ मैंने कहा जिसमें इखलास हो, अल्लाह से लौ लगाएगा। मुसलमान बंदा अल्लाह के सामने अलावा किसी के सामने है इल्तिजा और गिड़गिड़ाने वाली फरियाद नहीं करता। अगर हम इस फरियाद के साथ ज़मीन पर तू हो और तेरी सदा हो आसमानों में वाला जो जुमला है ये बहुत अहम है। शेख अब्दुल रज़ाक ने कहा कि दुश्मनों के खिलाफ अल्लाह से मदद मांगना
हमारी दुआओं का, हमारे अंबिया की सीरत का एक लाजमी हिस्सा है। बल्कि रोज़ाना रात में अल्लाह तबारक के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इरशाद फरमाया कि मन करा बिल आयतैन मिन आखिरे सूरत अल-बकरा फी लैलतिन कफताहु, हाँ, जो शख्स किसी भी रात में सूरह बकरा की आखिरी दो आयतें पढ़ेगा वो उसके लिए काफ़ी हो जाएगी। आमन रसूल बिमा उन्ज़िला इलैहि मिन रब्बिही वल मुमिनून। आजकल अहले हदीस हलकों में, देवबंदी बरेलवी छोड़िए, उनके यहाँ पहले से मामला बिगड़ा हुआ है, रुकिए का बड़ा रिवाज चल रहा है। मैं ऐसा मानता हूँ, समझता हूँ, अकीदा रखता हूँ कि अगर एक ईमान वाला, तौहीद वाला सुबह शाम के अज़कार, सोने के वक्त की दुआएं, घर में दाखिल होने की, घर से निकलने की, नमाज के बाद के अज़कार, इन लोग इन दुआओं का, अज़कार का एहतमाम करें तो शैतान और उस शैतान और उसके उसका जो पूरा लश्कर है आपसे दूर दूर रहेगा। फिर किसी जादू का, किसी आसेब के असरात का और इस तरह हो जाना कि कोई इलाज ही ना हो, बहुत मुश्किल बात है। हाँ, अल्लाह की आजमाइश आएगी आर्जी तौर पे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू हुआ, मुनकर हदीस उस पर भी, क्या दुआएं नहीं पढ़ते थे? पढ़ते थे। अल्लाह की मशीयत जब तय होती है तो असबाब चले जाते हैं, काम नहीं करते। बुखार से उससे अच्छे करने वाली दुआ, हाँ, बुखार में काम नहीं करती अगर मौत का वक्त आ गया। बुखरात या सुखरात कहते हैं कि उसने पेचिश की दवा बनाई थी लेकिन पेचिश ही में मरा। ये तौहीद की दलील है कि असबाब पर हुक्मरानी अल्लाह की है। तो बहरहाल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आमना रसूल यानी सूरह बकरा की आखिरी दो आयतें किसी रात में अगर कोई शख्स पढ़ता है तो वो उसके लिए काफ़ी होगी। काफ़ी काहे के लिए होगी? हर शर से काफ़ी होगी, हर मकरूह से बचाने के लिए, हर फितने, शैतानी शुरूर, जादू टोना, हर फितने से बचने का के लिए काफ़ी होगी आमना रसूल की तिलावत रात में। आप रात में ये पढ़ते हैं, आप महफूज हो गए। शेख ने कहा कि इसी इन दुआओं में आमना रसूल के आखिर आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन के जो आखिरी जुमले हैं वो क्या है? हाँ, अंत मौलाना फंसुर ना अलल कौमिल काफिरीन। पूरी दुआ के तस्करे का मौका नहीं है कि तू हमारा मौला है, अल्लाह तू वली है, हर मामले में दुनिया और आखिरत का जो भी मामला है तू ही रखवाला है, तू ही निगहबान है, तू ही आका है। अंत मौलाना फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन, लिहाजा काफिर लोगों के खिलाफ तू हमारी मदद फरमा। ये रोज की दुआ में मुसलमान के होना चाहिए कि काफिरों के खिलाफ अल्लाह मदद फरमा, मतलब दुश्मनों से बचाव के लिए अल्लाह तबारक व तआला से मदद मांगी जाए। ये अल्लाह तबारक व तआला की मदद मुसलमानों के लिए सबसे बड़ी पनाह और बचाव का जरिया है। शर्त यह है कि तौहीद हो। हम उस बात पर, उस मौजू पर अभी गुफ्तगू नहीं कर रहे हैं कि दुआ के आदाब क्या हैं, कबूलियत की शर्तें क्या हैं। हमारे यहाँ दुआ एक कौम ये भी है कि पूरी कौम को फजीलतें बता रही है, ये फजीलत वो फजीलत, और ऐसे बताती है कि एक तरफ आप दुआ इबादत नफिल की फजीलत पर अमल करें, दूसरी तरफ उसको तबाह करने का अमल भी करें तो वो भी माफ़ हो जाएगा। किसी का हक मार लिया, सूद ब्याज का लेन देन कर लिया, हाँ, नशा कर रहे हैं, चोरी कर रहे हैं, डोनेशन ले रहे हैं और ऐसी सारी चीज़ें जो शरीयत के खिलाफ है करते रहें, फजाइल पे अमल करें, माफ़। ये हमारे मुसलमानों की तबाही की वजह है, दीन के नाम पर तबाही और बर्बादी फैलाई जा रही है। ये मैं कह रहा हूँ, जो लोग शिर्क और बिदत की तालीम दे रहे हैं हमारे यहाँ, फजाइल के नाम पर बयान करते हैं यही दुआ, अल्लाह के रसूल सल्लम का वसीला लगाकर दुआ मांगी जाए। वो झूठी हदीस, हत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के रसूल का वसीला, हक का वसीले से दुआ मांगी, फजाइल अमाल में मौजूद है, मुस्तदरक हाकिम की, जो मुहद्दिसीन झूठी हदीस कहते हैं। कबर परस्तों के यहाँ ये थी बुज़ुर्गों की, और इनकी और उनकी बात समझ में आती है। ये हमारे देवबंदी हजरात इस्लाह कर लें, मैं खुल के कह रहा हूँ, शिर्क है। इमाम वनीफा और इमाम यूसुफ़, इमाम मोहम्मद भी कहते हैं कि शख्सियात का वसीला लगा कर दुआ मांगना हराम है, चाहे वो अम्बिया हों। कौन सा दीन मानते हैं आप? अब आप शिर्किया जी दुआ मांग रहे हैं, हाँ, बिदत के जरिए से मुसीबत टालने की कोशिश करते हैं, दुआ मांगनी है तो बिदत वाली दुआ, इज्तिमाई जिक्र, आयत करीमा का विर्द कहाँ से लाए आप? मेड इन इंडिया, अल्लाह और रसूल से साबित नहीं है। या तो दुआ करेंगे नहीं, या तो दीन पर अमल करेंगे नहीं, करेंगे तो बिदत वाला, अल्लाह के गजब को भड़काने वाला अमल। हर जुमा में अल्लाह के रसूल फरमाते थे हर नई चीज़ बिदत, हर बिदत की गुमराही, गुमराही से मसाइल हल होंगे।
और ये याद रखिए, ये जो बनावटी दुआएं हमारे यहाँ चलती है ना, इसको छोड़ दीजिए। हाँ, सलफ में बहुत सारे लोग कहते हैं सबसे ज्यादा बाबरकत, सबसे ज्यादा मुफीद दुआएं अल्लाह के कुरान में और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान में जो दुआएं वारिद है, उससे बेहतर दुआ कोई हो ही नहीं सकती। और अगर आप कुरान और हदीस से साबित दुआएं मांगते हैं तो कोई गलती का भी इम्कान नहीं है। एक तो इत्तिबा होती है कुरान और सुन्नत की, ये एक अजर मिलेगा आपको जब ये दुआ मांगते हैं। दूसरे ये कि बहुत सारी दुआएं ऐसी बनाई गई है जिसमें नाजायज चीजें हैं, नाजायज हवाले हैं, शरीयत की मुखालफत है, आप उससे बच जाएंगे कुरान और हदीस की दुआ पढ़ेंगे तो। लिहाजा इसका एहतमाम करना चाहिए, यह देखना चाहिए कि यह दुआ साबित है या नहीं। वक्त नहीं है लेकिन मजमून बहुत लंबा चौड़ा है। शेख अब्दुल रजाक ने मिसालें दी हैं कुरान से और अंबिया के इससे। मिसाल के तौर पर उन्होंने कहा जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को लोगों ने झुटलाया सूरह कमर में कि झुटलाया और उनको कहा कि मजनून वज़दुजिर और उन्हें झिड़का गया, सताया गया, भगाया गया, नबी उलुल अज़्म रसूल साहेब आज़म, तो उनके बारे में अल्लाह ने कहा फदार अब्बहु अन्नी मग़लूबुन फंतसिर। तो उन्होंने अपने रब से दुआ की कि परवरदिगार, ये मिसाल दे रहा हूँ कि दुश्मन के मुकाबले में दुआ हमारा हथियार है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पैगंबर हैं, कुरान ने नकल किया, उनके दुश्मनों ने जीना हराम कर दिया, दावत देने के मुकाबले में उनको सताया, परेशान किया, झिड़का, कुरान ने नकल किया, तो दुआ की अन्नी मग़लूबुन, मैं बेबस हूँ परवरदिगार, मैं बेबस हूँ, मकलूब हूँ, मुझ पर लोग छाए जा रहे हैं, मैं अपने आप को बेबस पाता हूँ, फन तसिर, लिहाजा तू मेरी मदद फरमा। नतीजा फ़तहना अबवाब अस्समाए बिमाए मुनहमिर, चुनांचे नतीजे में हमने आसमान से जो है मूसलाधार जोर की बारिश के जरिए से हमने आसमान के दरवाज़ों को खोल दिया। सूरह कमर की आयत है, पढ़िए। नूह अलैहिस्सलाम अकेले और चंद लोग जो कौम के उंगलियों पर गिनने वाले चंद लोग थे, शिरज़मतुन कलीलून कुरान ने कहा, कोई ताकत कुवत नहीं थी, गिरे पड़े छोटे लोग थे बेचारे। हाँ, कौम के सरदार आम तौर से हक का साथ देने वाले बज़ाहिर छोटे ही लोग होते हैं, बड़े लोग मुखालफत करते हैं और दरमियानी लोग बड़े लोगों के इशारों पर नाचते हैं। हाँ, वो समझते हैं दोनों तरफ ताल्लुक़ रखा जाए, क्यों झंझट में पड़े, ये अकलमंदी है, मसलहत है, इनकी ताकत है तो इनके साथ रहें। हम कमज़ोरों को भी कहेंगे हाँ सही तो आप ही हैं लेकिन हम लोग खुल के साथ नहीं दे सकते। छोटी छोटी बातों में भी हमारे समाज में नज़र आएगा। हाँ, भूल जाइए हम बहादुर हैं, नहीं हैं। जब आप छोटी बातों में मुस्लिम समाज में हक का साथ नहीं देते तो आप इस बात की तवक्को कैसे करते हैं कि यकसा सिविल कोड नाफिज किया जाएगा, हमारे खिलाफ कानून बनाया जाएगा, जो हम खा रहे हैं आगे उससे भी रोक दिया जाएगा तो हम खड़े होकर या कोई हमसे कोई मुकाबला करके इससे रोक लेगा। हाँ, वो मुनज़्ज़म तरीके, जब हम अल्लाह से ताल्लुक़ नहीं रखते, हम तौहीद को इख्तियार नहीं करते, इस मामले में संजीदा भी नहीं है, हमको सोचने का भी टाइम नहीं है, इतने बड़े खतरात हैं, हम मुसलमानों में कितने जिनको एहसास भी नहीं है कि हम कैसे खतरात से दोचार हैं, जब आपको इसका होश ही नहीं है तो फिर एक दिन डंडा आएगा, चलेगा, आपका घर भी टूटेगा, आपके घर पे भी बुलडोजर चल सकता है, आपका बच्चा भी गिरफ्तार हो सकता है, आपकी जायदाद और प्रॉपर्टी भी आन के आन में तबाह हो सकती है, हम बिल्डिंग से सड़क पर आ सकते हैं, फिर रोने की जरूरत नहीं है। आपके बच्चे मुर्तद हों कोई इस मुजायके की बात नहीं, क्योंकि आप ये समझते थे कि हमको दीन बहुत मालूम है, दर्स की क्या ज़रूरत है, कुरान और हदीस सीखने की क्या ज़रूरत है, अकीदा सीखने की क्या ज़रूरत है, तो नतायज तो यही आएंगे। परवरदिगार से मांगे तो हाथ खाली नहीं लौटता। हाँ, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की दुआ के बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम का बनी इसराइल को फिरौन ने कैसा खतरे में मुब्तला किया था, किस तरह की खौफ और दहशत थी। हाँ, नरीना औलाद को कत्ल करता था, लड़कियों को छोड़ता था, कैद बंद की सहूबतें, हाँ, मामूली से जुर्म पर उठा लिया जाना, कोई बोलने वाला नहीं। हाँ, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने और हज़रत हारून ने भरपूर कोशिशें की, दावत व तबलीग की, क्या कुछ नहीं किया, आखिर में ये दुआ की रब्बना तमिस अला अमवालिहिम वश्दुद अला कुलूबिहिम, परवरदिगार उनके मालों को के नामो निशान को मिटा दे। हाँ, इसका मतलब होता है मिटा दे, उसका नाम और निशान मिला दे, वशदुद अला कुलूबहुम उनके दिलों को सख्त कर दे, फला युमिनु हत्ता यरुल अज़ाब अलीम, तो लिहाजा अब उनको ईमान की तौफीक ही ना मिले यहां तक कि वो दर्दनाक अजाब ना देख ले। अब इतनी शिद्दत और सख्तियां इख्तियार कर ली कि परवरदिगार अब उनको तौफीक से महरूम ही कर दे, और यही हुआ।
फिरौन डूबते डूबते कहने लगा, आमन तो बे रब्बे मूसा व हारून, कि मैं रब्बे मूसा और हारून से। लेकिन अजाब के अलामत, मौत की पूरी अलामतें जाहिर हो चुकी थी। ऐसा हो जाने के बाद तौबा का दरवाज़ा बंद हो जाता है, ईमान का दरवाज़ा बंद हो जाता है, उसके बाद ईमान लाना फ़ायदेमंद नहीं होता। चुनांचे इब्राहिम ने उसको मारा और कहा अल आना वक़द असैत मिन क़ब्ल, अब ईमान ला रहा है जबकि इससे पहले तूने नाफरमानियाँ की। हज़रत मूसा अलैहिस्सलात वस्सलाम का ये जिक्र है, फिर जालूत और तालूत के वाक़े का तस्करा किया बगैर तबसरे के, मैं आगे बढ़ रहा हूँ। हाँ, वलम्मा बरज़ुल जालूत व जुनूद ही कालू रब्बना अफ़रिग़ अलैना सबरा, बनी इसराइल की एक नेक जमात जिसमें हज़रत दाऊद भी थे नबूवत से पहले, जब जालूत का सामना हुआ तालूत के साथ में लश्कर में, सूरह बकरा दूसरे पारे के इख्तिताम पर देखिए ये वाक़े अब जिक्र है। हाँ, जब मामला ऐसा हुआ कि सामना हुआ जालूत का, तालूत के लश्कर का, तालूत के लोग बनी इसराइल की छोटी जमात थी, चंद लोग कुछ कहते हैं 1313 वो भी थे, हाँ, जिसमें हज़रत दाऊद भी थे, जो मुकाबला हुआ। तो जब जालूत के सामना हुआ, मुकाबला हुआ और उसके लश्कर का, कालू, तो उन्होंने दुआ की, रब्बना अफ़रिग़ अलैना सबरा, परवरदिगार हमको सब्र दे, अफ़रिग़ अलैना सबरा व सब्बित अक़दामना, और हमारे कदमों को जमा दे, वंसुरना अलल क़ौमिल काफिरीन, और काफिर लोगों के खिलाफ तू हमारी मदद फरमा। किसकी दुआ? ये तालूत के लश्कर की। हाँ, फिर उसके बाद है अल्लाह तबारक व तआला ने आगे क्या फरमाया कि अल्लाह ने उनकी मदद की, फहज़मूहुम बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से इन लोगों ने जालूत के लश्कर को शिकस्त दे दी, व कतल दाऊद व जालूता, और दाऊद अलैहिस्सलाम ने जालूत को कत्ल किया जो उनका बादशाह और सिपह सालार था। अल्लाह ने मदद फरमाई, ये जिक्र है कि अल्लाह तबारक व तआला दुआओं को कबूल करता है। दुआ मांगी, अल्लाह ने गलबा दिया, कम तादाद में थे, कम वसाइल थे। इसी तरह कुरान ने कहा वकाई मिन नबीन कातल माहू रिबीन कसीर, कितने बहुत से अम्बिया ऐसे हैं जिनके साथ बड़े अल्लाह वालों ने जिहाद किया, मुकाबला किया। हाँ, फमा वहानु लिमा असाबहू फी सबीलिल्लाह, तो अल्लाह के रास्ते में उनको जो तकलीफ़ें और मुशक्क़तें झेलनी पड़ी उसकी वजह से ना तो उन्होंने हिम्मत हारी, वमा ज़ौफ़ु, और ना ही कमज़ोर पड़े, हाँ दबे नहीं, वमा दौड़ो वमस्तकानो, और ना ही दबे। वल्लाहु युहिब्बुस साबिरीन, और अल्लाह सब्र करने वालों को पसंद करता है। हाँ, फिर उसके बाद कहा वमा काना कौलहुम इल्ला अनकालू रब्बना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना व इसराफ़ना फ़ी अम्रना व सब्बित अक़दामना, उनकी बात उनकी ज़बान पर यही था कि परवरदिगार हमारे गुनाहों को बख्श दे, और जो कुछ हमने अपने मामले में इसराफ़ किया है, हद से तजावुज़ किया है, उसकी माफ़ी दे दे, और हमारे कदमों को जमा दे। और आखिरी जुमला है वंसुरना अलल क़ौमिल काफिरीन, और काफिर लोगों के ख़िलाफ़ तू हमारी मदद फरमा। और भी मिसालें हैं, मैं एक आखिरी बात कह के बात को समेटता हूँ ख़त्म करके, कि एक मिसाल ये तो पिछली उम्मतों की है, और भी बहुत सी मिसालें हैं। अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम की हयात तय्यबा में देखिए, मक्की ज़िंदगी में तो मुकाबले का मामला ही नहीं था, ताकत ही नहीं थी। आपने दुआएं की, कितना सताया, अबू लहब ने, अबू जहल ने, पूरी कौम ने बायकाट किया, मुसलमानों में जो लोग इस्लाम कबूल करते उनको कैसे कैसे सताया गया, मक्का की वादियों में उनकी चीख पुकार गूंजती थी। हाँ, बायकाट होता था, बच्चे बिलबिलाते थे, भूख से तड़पते थे। हाँ, हम उन तकालीफ और परेशानियों का उसरे अशीर भी नहीं देख रहे हैं। इन सब के बावजूद कदम कदम पर हम देखते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा का जवाब। हाँ, अल्लाह के रसूल कह रहे हैं एक हाथ में सूरज एक हाथ में चांद ला दो, दावत से पीछे नहीं हटूंगा। हाँ, कोई सौदेबाजी दीन में नहीं होगी, यकसा सिविल कोड नहीं चलेगा यहाँ। लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारा दीन मैं नहीं मान सकता, मजबूर किए जाए, अगर आज नाफिज भी हो जाए, हम जो है जितनी ताकत रखते हैं उतने पर अमल करेंगे तो अल्लाह हमसे गिरफ्त नहीं करेगा, लेकिन हम झुक कर गैरुल्लाह को मान लेवे, शिर्क के अमल को इख्तियार कर लेवे, दिल से उसको कबूल कर लेवे, ये बयान देवे कि उसको कबूल कर लिया जाए, ये इस्लाम इसकी इजाजत यहां इसकी गुंजाइश मौजूद नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो छोड़िए, आप तो साहिब असर थे, आप बनी हाशिम के ख़ानदान से थे, कुरैश की बुनियाद पर, अबू तालिब वगैरह की बुनियाद पर लोग आपका लिहाज करते थे। उनको देखिए जो इस्लाम कबूल किया, हज़रत बिलाल, हज़रत खब्बाब, हज़रत सुमैया, अम्मार, इनके साथ क्या सुलूक किया गया। हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इस्लाम की पहली शहीदा खातून, सख्तियाँ कर रहा है अबू जहल, हमारे दीन पर वापस लौटाओ, यहाँ तक के उनकी शर्मगाह पर बरछा मार के शहीद कर दिया। ऐसी कोई सख्ती का तसव्वुर हम आज कर सकते हैं क्या? क्या झगड़ा था,
वो अपना दीन तो ही मनवाना चाहते थे ना। हमारे यहाँ लोग मुर्तद हो रहे हैं, हमारे कायदीन बयान दे रहे हैं कि दूसरों से समझौता कर ले, उनका कोर्ट जो है अख्तियार कर ले, जो थोड़ा मोड़ा आयली और खानदानी कानून की इजाजत मिली हुई है इसे भी खत्म कर दे। ये सौदेबाजी, ये समझौता इस्लाम में इसकी गुंजाइश नहीं है। अल्लाह के नबी जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम का जो मामला था वहां आप देखिए, हाँ, काबा में आपके ऊपर ओझ डाली गई, आपकी गर्दन में चादर डाल के खींचा गया। जब ओझ डाली गई आपने उस वक्त चंद लोगों के लिए बद्दुआ दे दी कि अल्लाह तो इनको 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 पकड़ ले, उनमें से सिवाय अबू लहब के सब लोग कब्र जो है बद्र में कत्ल किए गए। और फिर अबू लहब से मुतालिक क्या हुआ हम जानते हैं। मक्का की से हिजरत करनी पड़ी आपको, कितनी में हिजरत करने का भी मामला क्यों पेश आया, तंगी परेशानी अरसा है आज तंग कर दिया गया। हाँ, यहाँ भी जब आप मदीना पहुँचते, मदीना पहुँचने के बाद बद्र में जब मुकाबले का मौका पेश आया, रात में आप दुआएं कर रहे हैं, हाँ, अल्लाहुम्मा अंजिज़ली मा वअदतनी, अल्लाहुम्मा उनशीदू का मा वअदतनी, हाँ, उनशीदू का मा, अल्लाह तेरे वादे का मैं तुझको हवाला देता हूँ, परवरदिगार तू अपने तूने जो वादा किया है वो पूरा कर दे, तूने जो मदद का यकीन दिलाया का वादा फरमाया है मुझे मदद कर, अल्लाहुम्मा इंतहलिक हाज़िल हिसाब ला तौबा फिल अर्ज़ अबदा। अल्लाह अगर ये जमात हलाक हो गई तो ज़मीन में फिर तेरी इबादत नहीं होगी। बद्र में मुसलमान शिकस्त खा जाते ना, कोई खातिर में नहीं लाता। अतराफ के मुशरिकीन कज़ातीन डाकू वो भी मदीना पर चढ़ते, मक्का के मुशरिकीन तो चढ़ ही रहे थे, यहूदी भी खातिर में नहीं लाते, कोई नया आदमी इस्लाम कबूल करने के लिए तैयार ही नहीं होता। हाँ, हम देख रहे हैं ना, उस वक्त तो और ख़तरनाक हालात थे, यहाँ हम हक का साथ मुसलमानों के देने के लिए तैयार नहीं, काफिरों से उम्मीद रखे इस्लाम में दाखिल होंगे जबकि मुसलमानों को मारा काटा जा रहा है, नहीं होता ये। इसलिए आपने दुआ की, क्या हुआ आपने दुआ की, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान उतारा, इस्तस्तगीसून रब्बकुम फस्तजाब लकुम, जब तुम अपने परवरदिगार से फरियाद कर रहे थे तो अल्लाह ने तुम्हारी इस फरियाद को कबूल किया, दुश्मनों के मुकाबले में दुआ। लेकिन अपना किरदार, ये ख़ास बात कि हम जो कर सकते हैं हमको वो करना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में, खानकाह में, घर में बैठ के दुआ नहीं कर रहे, ये नहीं कह रहे हैं कि परवरदिगार मेरा ऐसा कर दे, मेरा वैसा कर दे, मुसलमानों की मदद फरमा दे, उन पर जो है अबाबील भेज दे, परिंदों के झुंड और फला कर दे, बल्कि आप जो ताकत थी उसके मुताबिक सहाबा से मशवरा करके, पूरी जंगी तदाबीर को इख्तियार करके, जो भी वसाइल थे, जो भी तादाद थी, मैदान में पहुंचे, अपनी कोशिश की, मुकाबले के लिए तैयार किया और उसके बाद दुआ की। सिर्फ बगैर कोशिश के घर में बैठ के दुआ नहीं करना, और कोशिश करके अल्लाह से नहीं मांगना यह भी गलत। एक मोमिन बंदे के ये दोनों चीजें होनी चाहिए। हमारी ताकत में जो है कुछ नहीं है तो कम से कम दुआ है। मछली के पेट में अगर आप बंद हैं तो वहां सिर्फ दुआ कर सकते हैं, कुछ और नहीं, वहां दुआ कीजिए। अगर चलते फिरते हैं तो आप और हम जो कर सकते हैं, आप और हम नमाज तो पढ़ सकते हैं, तहज्जुद तो पढ़ सकते हैं, दुआ की कबूलियत के औकात हम जानते हैं, उन औकात में अल्लाह तबारक व तआला से गिड़गिड़ा सकते हैं। आप और हम ये जान सकते हैं कि दुआ किन वजहों से कबूल नहीं होती, शिर्क से, हरामखोरी से, रिश्ता काटने से, जल्दबाजी करने से, अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर का फरीजा अंजाम ना देने से। ये जितने जुमले मैंने कहे सब पर दलीलें मौजूद हैं कि अगर ये असबाब हैं आपके सामने, आपके घर में बुराइयां हो रही हैं और आप नहीं रोक रहे ताकत वक्त रखते हुए, तो आपकी दुआ भी कबूल नहीं होगी। अब हमारे घरों में बच्चे मोबाइल लेकर गंदी चीजें देख रहे हैं, फिल्में देख रहे हैं, नमाज का वक्त हो रहा है, गुजर जा रहा है, हम खामोश हैं। ज्यादा से ज्यादा एक मरतबा बोल दिया, समझ लिए सफर से सुबुक दोष हो गए। नहीं, हमारे पुराने लोगों को देखिए, हाँ, बच्चे नमाज नहीं पढ़ते थे, खाना नहीं देते थे, और हमारी माएँ, हाँ, जिन माओं ने ये सख्तियाँ की उनका बच्चा नमाज छोड़ने की भी नहीं सोचता बड़ा होने के बाद। हाँ, ये तरबियत का एक उंसुर था, दीन और अकीदा सिखाया जाता था, अंबिया के वाकयात बताए जाते थे जिससे लोगों को हौसला मिलता था। आज हमारे कायदीन को ज़रूरत है कि हम वो वाकया बताएं जो सौदेबाजियां कर रहे हैं। बहरहाल मुख्तसर ये वक्त खत्म हो गया, जायल हो गया, मैं माफी चाहता हूं, ये और भी मजमून था, इंशाल्लाह आइंदा इस पर गुफ्तगू करेंगे। मैं ये कह रहा था कि दुश्मनों के मुकाबले में अगर हमारे पास कुछ भी नहीं है तो खौफ और दहशत की कोई जरूरत नहीं। मुसलमानों में बहुत से लोग गफलत का शिकार हैं, बहुत से लोग दीन से दूर हैं, बहुत से लोगों को तो ये भी एहसास नहीं है कि हमारे ऊपर कैसी कैसी मुसीबतें आ रही हैं और आने वाली हैं, इशारे क्या हो रहे हैं कि हम पर कौन कौन सी उफ्ताद पढ़ने वाली है। हम लोगों को ये चीज़ें जो है लोगों ने आंखें बंद कर रखी है, जो एहसास रखते हैं तो उन्हें लगता है कि हम बेबस हैं। इत्तेहाद व इत्तेफाक की सदाएँ तो नाम बेकार हैं, जिसका जो मसलक है
उस पर हम छेड़े बाया बात करें, लोग कहते हैं इख्तिलाफी मसला। कुरान और हदीस ने इत्तेहाद और इत्तेफाक की बात कही, हम कहते हैं, सब कहते हैं, इमाम हराम के खुतबे में अभी आया कि सबसे ज़्यादा इसी पर जोर दिया। लेकिन इत्तेहाद और इत्तेफाक के लिए जो चीज़ें रुकावट हैं उनको अगर आपने छेड़ा तो आप मुजरिम, ये इख्तिलाफी बात करता है। और इसमें सबसे ज़्यादा बदनाम अहलुल हदीस ही है, तहरीकी हज़रात, इनके यहाँ अकीदे की कोई अहमियत ही नहीं है। और अहले हदीसों के अलावा आप दूसरी जगहों पर देखिए, दीन की इस बुनियाद की अहमियत ही नहीं है, जबकि यही सबसे बड़ी बुनियाद है। आप अकीदे पर मेहनत कीजिए, मनहज पर मेहनत कीजिए, अकीदे का दर्स पढ़िए और बच्चों को पढ़ाइए, मर्द हो या ख़वातीन, हाँ, इसकी बुनियाद पर जो कुव्वत आएगी ईमान में, साबित कदमी में, वो किसी और चीज़ से नहीं आ सकती। और ये नहीं है तो आपको कोई भी बेच सकता है, कोई भी भटका सकता है शयातीन वल इंस वल जिन में। अकीदे की बुनियाद पर ही आपका वला और बरा मजबूत होगा, जो तौहीद का आला मियार है। वला और बरा, दोस्ती और दुश्मनी, किसका साथ देना चाहिए, किससे दोस्ती करनी चाहिए, किससे दोस्ती नहीं करनी चाहिए, ये अकीदे की बुनियाद पर होगा। इस्लाम के बुनियादी उसूलों में से एक उसूल है। तो इस बुनियाद पर अगर हम अपने समाज और माशरे की तरबियत करते हैं और अपनी तरबियत करते हैं, मैं ये कह रहा था कि बहुत कम लोग हैं जिनको इस बात का एहसास है, मसाइल की संगीनी का की फिक्र है उन्हें। इस बात का जब एहसास होता है तो वो सोचते हैं कि हम क्या कर सकते हैं। आप बहुत कुछ कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते तो कम से कम दुआ कर सकते हैं मुसलमानों के हक में, काफिरों के खिलाफ। मुसलमानों का मसला एक है, परेशानी एक है, सारे मुसलमान भाई भाई हैं, एक जिस्म हैं। एक उज़्व को तकलीफ़ पहुंचे तो दूसरों को, हाँ, अगर बर्मा में किसी जगह पर किसी मुसलमान को तकलीफ़ हो रही है और हमको दर्द ना हो तो हमारा ईमान सही नहीं है। कुरान और हदीस के मफहूम के तनाज़ुर में कह रहा हूँ, और ये अहले इल्म ने बयान किया है। अब अगर मुसलमान तकलीफ़ में है तो हम सबको मिल के दुआओं में इलहा और इखलास पैदा करके अल्लाह रब्बुल आलमीन से अपने मसाइल का हल मांगना चाहिए, हाँ, और अल्लाह से ये दुआ मांगनी चाहिए कि मुसलमानों को ये क़ुव्वत, एतबार और वक़ार हासिल हो कि कोई भी कौम जो है हमें खिलौना बनाकर हमारे साथ खेले नहीं, मुसलमानों को जब चाहे उनकी इज़्ज़त और आबरू पर हमला ना करें। हम कम से कम दुआ कर सकते हैं, और अगर ये भी नहीं करते तो हमें जायज़ा लेना चाहिए कि हमारे अंदर ईमान है या नहीं। अल्लाह से दुआ है कि वो हमें सही ईमान व अमल को इख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए और उसकी बरकत से दुनिया और आखरत में इज़्ज़त और कामयाबी से नवाजे, फितने और अज़ाब से महफूज रखे। अक़ुल क़ौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह लि व लकुम सायरिल मुस्लिमीन व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिना मुहम्मद बारकल्लाहु लना व लकुम फिल क़ुरआनिल मजीद व नफ़अना व इय्याकुम बिल आयति व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जव्वादुन करीमुन मलिकुन बर्रुहुर रहीम।